नमस्कार सांग मैंने महेश्वर असली ब्रीड को आपको स्वागत जनाऊँ। तो आप देखिपे जहाँकि ये मोर ब्रीडर मेल आउ ये जहाँकि ब्रिजिन फीमेल माने अंडा दवा रिसेंट आरंभ कर देछि माने करना ही करिवो। देखो तार देखो लाइनेज केते सुंदर गुड लाइनेज आज से देखो माई सी रिसेंट छुआ फुटला जहाँकि ता छुआ मास्टर चिया जहाँकि बिक्री गला मो पाखे ये ब्रीडिंग टाइम रे अछंती। बहुत क्वालिटी बहुत देखो टेम्पर टेल अच्छी हाइट बहुत तगड़ा मुह लाइनेज बहुत सुंदर देखो। जदि आप चाहते मो पाखर कुकुड़ा नहीं गोटे ब्रीडिंग निजे गोटे फार्म बनवाई तो आप मो पाखर नहीं पारे। आय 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 देखो ये फुल टेम्पर टेल देखो